اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقا طوعا وتمتعه في او طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد يا مولاتي يا سيد الغيثيني يا رحمان يا رحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمان يا رحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد سارے صاحبان حسین بادشاہ دی عظمت تے مل کے صلوات پڑھو میرے چیمے آقا فرمیندے نے جڑا بندہ چاہندا ہے میرے گھراں تے رحمتاں دا نزول ہوئے اولاد نیک ہوئے رزق وچ اضافہ ہوئے او بندہ سچوڑاں دی ذات تے کھلے چہرے نال اچھے آواز نال صلوات پڑھے سب تو پہلے دعا ہے تمام میرے شیعہ سنی احباب صدات گرے صدات دا اس پاک مقدس جگہ تے ٹورایا پاک ملکہ شام بی بی اپنی بارگاہ قبول فرماوے بانیاں نے مجالس پرخلوص سے تمام خرچ خراجات لنگر نیاز زاکرین عظام دا پڑیا عزاداراں دا ٹورایا پاک بی بی اپنی بارگاہ قبول فرماوے بانیاں نے مجالس خاندان دے جتنے مرحومین ٹر گئے مالک اللہ این ذکر دے صدقے انہاں دے درجات بلند فرما حاضرین دے گناہ معاف فرما بے روزگاروں کو سی روزگار عطا فرما بیمار مومنین نو جلد مکمل صحت عطا فرما بے گھر مومنین نو گھر عطا فرما زیارات مقدسہ دی حفاظت فرما فلسطین دے مظلوم مسلمانوں دی مدد فرما حاضرین مجلس نو چوڑا دا زوار بنا ہر رضادار ماتمی دے دل دی حکیہ صدا آئے سارے وارث حجت خدا بقیت اللہ دا ظہور جلد فرما چھتری ہجری کوفے دا ممبر ممبر سلوری دا خطیب حوران جنت دی آرزو کعبے دا کعبہ حسنین دا بابا میں بغیر کسے انتظار دے کسے تے گلہ شکوہے کوئی نہ اگے چھینہ دیوستی نفس پڑھ دے تو وطوی ذاکر ہاں سے تے ہونی آخری جو پڑھ دیں تو کوئی مسئلہ نہیں وطوی ذاکر ہے لیکن نہیں شریف ہونا کوئی جرم نہیں کیونکہ اسا چانے اسا امتی ہے ساری وجہ تو ذکر ہوئے میں ذکر ختم میں پہلے عزادار ہاں وط شبیر دا ذاکر میں کوشش کردا بس ایو ہوندے بھی چپ کر کے ممبر تے بیٹھ ممبر دے تقدس دا خیال رکھ دے کیونکہ تساں آپ بہتر جان دیو جڑے شریف بن ویندے تے ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں تے تھوڑا قصور بھی نہیں بانی شدہ مجبور ہوندے کیونکہ لیکن بانی میں کوشش کردا امیر غریب دی پڑھ دے ہیں لیکن اگلے آج غریب دی مجلس دے زامن تو سائی وے گناہ گار ہوں دے شامل ہی وے جیڑی ہوں دی مس تھی گئی ہے میرا کوئی جرم کو نہیں میں تا اپنے وقت آ گیا بہ گیا پڑھ گئی دے توجہ ہے نا صحیح ہوں کیونکہ دل کیونکہ وہ بندہ منافق ہوں دے جیڑا دل اچ گال رکھے تے میں چاہنا ایک تھوڑے وقت چھوڑ بس چلو اگلی نہیں پڑھیں دی ہوں تھوا کو پوری کر کے مجلس سنوں کیونکہ توجہ ہے نا صحیح سارے صاحبان دی چھتری ہجری کوفے دا ممبر ممبر سلونی دا خطیب حوران جنت دی آرزو کعبے دا کعبہ حسنین دا بابا سیدہ دا شوہر نبیان دا ناصر علی مسجد کوفہ دے ممبر تے بہ کے خاندی مسکرا کے پیدن کوفے علی او یاد رکھے کون تو ولین و آدم و بین الماء وطین
मैं अली उस वक्त वली हम जदा आदम मिट्टी और पानी दे दरमियान च हा। जेड़ा बंदा हाजिर बैठे हो बंदा जबान हलावे भेज ये हथ किसे दे के सही मोहताज ना होवे तवज्जो है ना सही सारे से बंदे। मैं अली उस वक्त वली हम जदा आदम मिट्टी और पानी दे दरमियान च हा। अमीर अल मोमिनीन दा मेरे शिया सुन्नी भाईओ बयान खत्म होए आध मजमे च एक बंदा बाबू जी खड़ा होए इन हाथ जोड़ के दे मौला मैनु समझ नहीं आई कुछ अरसा पहले मदीने दा शहरा जुम्मे दा दिन आई वक्त सुबह आई मस्जिद नबवी आई असहाब दा मजमा खान जी मौजूदा थोड़ा सरदार मोहम्मद मुस्तफा मिंबर ते बैठे हैं असहाब दा मजमा मौजूदा मैं भी उस मजमे दे अध च बैठा मैं थोड़े सरदार भेजन मोहम्मद मुस्तफा भेजन मिंबर ते बह के फरमाया कौन तो नबीयन व आदम बैनल माए वतीन मैं मोहम्मद उस वक्त नबी हम जदा आदम मिट्टी और पानी दे दरमियान च हा ते को चुप ते नाजे छीना वस्तिया ले मैं को नजफ दे वाली दी अता ते नाजे गुंगई बुले सन खान जी थोड़ा मजमा तजवार साहब जबान रख दे आदे मौला आई तुस पया दियो मैं उस वक्त नबी हम उस वक्त वली हम जदा आदम मिट्टी और पानी दे दरमियान च हा। नबी फरमाए के मैं उस वक्त नबी हम जदा आदम मिट्टी और पानी दे दरमियान च आका मैं कुछ समझ नहीं वजह क्या है। अमीर अल मोमिनीन दे चेहरे ते जलाल है वेख के पे दिन बंदे खुदा याद रख ले तेरा दिमाग थोड़े अल्लाह ने असा चौदों को अख्तियारात ज्यादा दीते बस साढ़े बारे सोचा न कर इतना यकीन रखें मुस्तफा बनदा रही है तो मुर्तजा दे धरिए मुर्तजा बनदा रही है तो मुस्तफा दे धरिए हथ जरी अली ये हथ किसी के अगे मोहताज न हो मियारे खान जी थोड़ी धरती दहाई से मालिक थोनों आबाद रखे से जेड़ा तारीख सुन के बोलन दा दिए से किबला शेख तुसी अलैह रहमा कलमे दी त्रै सिफत लिखी पढ़े लिखे आवाम मजले दी जीनत लोग बैठे हो कलमे दी सही त्रै सिफत लिखी वो लिख देन भई जान के ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़न नाल शिरक निकल दे मोहम्मद रसूल अल्लाह पढ़न नाल कुफर निकल दे त्रीजी ते भेड़ी अलामत मुनाफकत ओ तड़ा में दिए जड़ा बंदा ढिठों अली उन वली उल्ला पढ़े था जड़ा अली दा हुबदार बैठे हो बंदा जबान हलावे से ए मियारे से थोड़ी धरती दा तुसा हक अदा कर दे ए हथ जरी अली नाल मसोवे मैं इवें पढ़सा जिवें नमाजी नमाज पढ़दे से तवज्जो है ना सही सारे सेवन मेरे शिया से जड़ी गल मैं करनी हुंदा जिम्मेदार मैं होवणा तवज्जो है ना सही एक दिन अमीर अल मोमिनीन दे दरवाजे ते साहिब किताब लिख दिन चंद मस्कीन गरीब लोग दरवाजे ते सही दस्तक दी अमीर अल मोमिनीन दरवाजा खोले से भाई जन बहरैन डिठा ने चंद गरीब मस्कीन लोग हैं ए इन हाथ जोड़ के खान दिया दिन या अली काफी दिन हो गए सारे घर फाक है असम भुखे हैं उस दिन रिवैत दे लफ्ज सही कि ऊँडी अमीर अल मोमिनीन दे घर विच भी कोई शय मौजूद कोई नहीं मेरे शिया सुन्नी भाईओ अली बादशाह इन्हें गरीब मस्कीना को नाल लै यहूदी से सही दरवाजे ते हैं बुजुर्ग थोड़ी दुआ ते दाद की कसम थोड़े मजमे हक अदा कर रही थे खान जी अली बादशाह यहूदी दे दरवाजे ते दस्तक दी यहूदी दरवाजा खोले डिठे तो अमीर अल मोमिनीन आए खड़े अदे कला नहीं गरीबों को नाल ला के आए खड़े वेख्या दे मैं यहूदी दे दर ते नबियां दा नासिर अली तुसों टुर के आयो अली खान जी मुस्करा के फरमाइंदे यहूदी हमेशा गर्जमंद टुर के आंदे आदे सही केड़ी जवार से बादे गर्ज लेके आयो अली बादशाह फरमाइंदे मैं कोई इतने दिरहम और दिनार उधार दे सही ते कोई इतने दिया बाद मैं अली ते को वापस कर दे सा गुंगई बुले सन छीना दी वस्ती आले तू ता जबान रख दे खान जी अली बादशाह दी गल मुके यहूदी घर टुरे घरों आके च दिरहम और दिनार चैन अली बादशाह दे हाथ ते रखे वो बंदा सर चावे भेजन जड़ा दे सारी जिंदगी में जाकर मौलवी नाल चौड़ा दी फजीलत च नहीं बोला ते कु चुप ते नाजे मैं कु नजफ दे वाली दी अता ते नाजे यहूदिया दे मैं दिरहम और दिनार दे के ना सही मैं दरवाजे ते हाई साहब खड़ के देदा खड़ा मेरे अखी दे दे देना अली बादशाह इन गरीबा मस्कीना असीरा दे विच तकसीम कर दिते अली खाली हाथ हो गए बाबो जी जदा खाली हाथ होए ना आधे लोग अपने अपने घर टुरे
जिन्हों लोग घरों तो टुरन अली कला बच गया है। आदे ये मंजर वेख के ना थल लिया, मेरे तो बर्दाश्त नहीं हो जा, मैं जल्दी दे नाल टुरा। मैं कह यहूदी जरूर हाँ, थोड़ी इज्जत ही जानना, मकाम ही जानना। एक गल पूछना चाहना, एक सवाल करना चाहना। अली बादशाह मुस्करा के भेजन दरबार से पया देन, यहूदी याद रख, कायनात कोई जो सवाल नहीं जिंदा हल मैं अली ना होवा। जेड़ा बंदा हाजिर बैठे भेज, ये हथ किसी दे अगे मोहत जिंदगी अंदराज हुए बुजुर्गो, मालिक थोनू आबाद रखे से। बड़े कदरदान लोग बैठे हो, नमाजी अजादार तशरीफ फरमाओ। मेरे शिया सुनी भाइयो याद रखे है, आधे मैं गल पूछना। अली फरमाए दिन क्या पूछना चाहते, आधे एक हफ्ता पहले जुम्मे दी हई तुसा जुम्मा दे खुतबा दे विच फरमाए दे पया वे मैं नाल अली गली चुपिया गुजरदा हाँ, तुसा अली बादशाह जुम्मा दे खुतबा फरमाए दे पया वे के कायनात दा रिज़्क मैं अली वंडे ना। आधे जेड़ा कायनात दा रिज़्क वंडे दे उधार मैं यहूदी तू खिंदे। यार जबान हले, जेड़े कदरदान लोग बैठे हो, यार जेड़ा कायनात दा सही रिज़्क वंडे दे भाई जान, सही बुजुर्गो उधार मैं यहूदी तू खिंदे। अमीर अल मोमिनीन मुस्करा के पै दिन, यहूदी याद रख, अगर दुनिया कायनात को सिखावना मकसद ना होंदा, मैं अली इन दीवार को आखा सोने दी हो जा तो सोने दी हो वैसी। छीना दी वस्ती आलिया जेड़े चुप बैठे ना, उन्हें सिर हलाए उन्हें खार दी वजह तो, जेड़े बोले उन्हें प्यार दी वजह तो खांदी। यहूदी आदे मैं डिठे तो दीवार सोने दी हो गई है। यार बुलाए यार जे अल्लाह जबान है ताकि जिंदगी अंदर आ, जिंदगी अंदर आज हो, मालिक थोनों बाद रखे भेजा। दीवार सही सोने दी हो गई है, अली बादशाह दीवार दे करीब। चलो मैं होर समझा के अका ले सुनत भाई, तुसा असा ना ये छीना दी वस्ती आले चौकाजम आले लइए आले बखर आले चांदे आले, असा सारे माँ दी गोद च जवान बुजुर्ग सुन दे आए हैं कि डू बंदे कहेंदा गिला करेंदे बैठे हो मैं ना, जो कोई सलाम मशवरा मैं अखी नाल डिठा भी है ते कन्ना नाल सुना भी है, भावे कमरे च बैठे डू इन्ना एक बै को दिन हौले अला दीवारा दे जेड़े सिर बैठे आ लेंदे मैं कूड़ा खाए। बोलो ना सही, दीवारा दे कान होंदे, दीवारा दे कान होंदे, बोले सो तो लुत्फ जरूर आसी, दीवारा दे कान होंदे ने गल कूड़ी नहीं वे, ये हकीकत ही वे। दीवारा दे कान होंदे जेड़े बंदे परेशान हो गए, खान जी थोड़े मजमे च उन्होंने परेशानी दूर हो जाए कि गुलाम अब्बास बलोच चांदे आला लाउड स्पीकर दे बखड़ आला खड़ो के उच्चे आवाज नाल खड़ा दे बाबू जी के दीवारां दे कान होंदे, दीवारां दे कान होंदे। अगर जे दीवारां दे कान ना होंदे तेरह रजब की रात अली दे अम्मा दी कदमां दी आहट सुन के दीवारे काबा न फट वजे। हा बोले करो यार, बोले करो यार, जे अल्लाह जबान अता की दे, जेड़ा अली दे नौकर सर वेंदे ओ बंदा जबान हलावे से, जिंदगी अंदर राज होवे से। अली बादशाह बुजुर्गो दीवार दे करीब बन से, ए इन थपकी मारी, मैं ते को आखा त नहीं सोने दी होवे, सोने दी क्यों हो गई दीवार इच आवाज है, या अली तुसा फरमाए अगर मैं अली, अगर मैं अली ई दीवार को आखा सोने दी हो जा तो सोने दी हो वैसी। या अली तेरी इज्जत की कसम है, ई बदबख सोचे किवे मैं बन के दिखाया है इवे। जिंदगी अंदर आ ए हाथ जरी अली ना लमस होवे, ए मियार है थोड़ी धरती दा भेजा राजी रहण, तवज्जो है ना थोड़िया हयातियों मैंने हजारा साल जीवो भेजन। मेरे शिया सुन्नी भाईओ, चलो इतना सोना बोले हो ना, मेरा दिल चाहता एक होर जुमला पढ़ देवा मैं, हाँ तो नसरीदा करना ते मैं खान दी फजाइल पढ़दा, लेकिन रुबाइयां मैं कदे नहीं पढ़िया। लेकिन अज जी मैं छीना दी वस्ती आले बोले नहीं जुमले ते ए चार लाइनें ते ए अध्ययन साकू पहले पढ़। चलो इो जी जहीन मजमा हुए कदरदान लोग बैठे हुए तो मैं पढ़ता किताब, कोई बंदा जाकर मौलवी मिंबर तो लाने पिछु फतवा न लावे। किताब का नाम है मदीना तुल माजिज, किबला हाशिम बहरानी लिखण वाले के मदीने दे शहरे त्राए बंदे नबी दे पिछे नमाज दी नीयत ते आंदे, आंदे नमाज दी नीयत ते हिन जबान ते शिकवा अली दे,
रस्ते दे विच इक यहूदी दा घर है, उन को लई कुत्ता है, कुत्ता है मगर नस्ली है। ओए होए होए बोले करो यार, जे को अल्लाह जबान अता कीती है सही, किताब दा नाम चई खड़ा अगा, तेरी मर्जी, तू बोले ना बोले, तेरे मुकद्दर दी बात है सही। कुत्ता है सही इंदे कोलों मगर नस्ली है, कुत्ते ने खांदी भई जान, इन्हां दी जबान ते ली बादशाह दसें शिकवा सुने, इन्हां ते हमला कीते, जख्मी कीते, लव लुहान कीते, चलो बखर ते चौक आजम दी जबान च आख इन्हां को पट गए दस, ये जख हुण ते सिर ना हलाओ छा, ये सही जख्मी होके घर चले गए। डू छी ऐसे ही वत इन्हों रूटीन उहर रखी है, जबान ते शिकवा अली दा, आंदे नमाज दिनियत ते पे कुत्ते हमला कीते से, जख्मी हो के वापस चले गए। जेडा भाईजन त्रीजे दिन इया हालत हुई है ना, शिकवा अली दे जबान ते, आंदे नबी दे पीछे नमाज दिनियत ते पे कुत्ते इन्हां ते हमला कीते, जख्मी कीते, लव लुहान कीते, एक बैदा हाथ नाप के ना, चाचा जी जवार से बाद हज से बाद हूँ घर नहीं वेंदे, हूँ नबी को वेंदे से, वन के नबी पाक को आदे थोड़े पीछे साकू नमाज पढ़न दा इहो अजर मिले, जो गलियां साकू यहूदी दे कुत्ते पटे। बोले करो सही, बोले करो, जो अल्लाह जबान अता कीती है सही, भाई जन ये हथ किसी दगे मोहताज ना हो, मई में पढ़सन जी में नमाज ही नमाज पढ़ दे सही, सही जख्मी हो के नबी पाक दे कोल है, इन कदम ते हाथ रख, आका थोड़े पीछे साकू नमाज पढ़न दा इहो अजर मिले, जो गलियां साकू यहूदी दे कुत्ते पटे। हूँ सार चावे छीना दी वस्ती वाले ते नौकर दे पासे वे को कैनात कुर्बान करा सलेमान तेरे समझावण तो, ये इन्हां जख्मियां तो सलेमान डिठे वत नबी पाक दो डिठे, ये इन डूमे हथ नबी पाक दे कदमा ते रखे, इन कदमा ते हथ रख के ना, ये हथ नबी दे कदमा ते रख के इन नबी दे अगे हथ बदेन, सलेमान डेधा जख्मियां दो है, जख्मियां दो देख क्या दे आका जुल के ऊ कुत्ते को न पूछो चा जेड़ा नमाजियों को पटेंदा पिया है। ओए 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 जेड़ा हाजिर बैठे हो बंदा जबान अलावे थोड़िया जिंदगी अंदर आज हो जा, ये हाथ पिछले साहबान समझ आ रही है ना भाई जान, अगे नबी पाक नाल सहाब नाल जख्मी, चलो जी ना कुछ समझ नहीं आई ना, ये हूँ तुसा असा इलेक्शन गुजारे ताजा तुसा डिठो हो सी, ये एम एन ए एम पी ए जो आंदे ये भाई जन ऊँ लिखी हो जी माहौल होंगे, ये तो एक जिले के एम एन ए एम पी आते थे जी थान पिया कैनात रहमतुल आलमीन, उन्होंने गलियों का माहौल कियो जी हो सी से, अगे नबी पाक नाल असहाब नाल त्रै जख्मी, इवें गली का मोड़ मुड़न लगे न, ये जख्मी एक अगह वाद के हाथ जोड़ के दे आका अगे न वनो, ये इशो कर रहे समझ तो आ रही है ना सही, नबी पाक फरमाते हैं सलेमान वहीं दस्तक रे, सलेमान दस्तक रीती, ये यहूदी दरवाज़ा खोले डिठेस ता अल्लाह दी कुली रहमत यहूदी अदे मेरे दरवाजे ते आई खड़ी है, हाथ जोड़ के दे मैं यहूदी जरूर हाँ, थोड़ी इज्जत ही जानना मकाम ही जानना, मैं यहूदी दे दरवाजे ते टुर के क्यों आयो, कहे नौकर को हुक्म दे वे हमें को बुलावे मैं हाजिर हुआ, नबी फरमाते नहीं आज तेरे दरवाजे ते मैं मोहम्मद बहुत बड़ा फैसला करण आया, जेड़ा बंदा लफ्जा का कदरदान बैठे हो बंदा लफ्जा की कदर करे यार, जेड़ा बंदा भेजन हाजिर बैठे बाबू जी मेरे शिया सुनी भाईओ, नबी पाक फरमाते हैं यहूदी रे साथ तेरे को कोई कुत्ता ही है, आधे क्यों झूठ बोला है, नबी फरमाते हैं कुत्ते को बांध नहीं सकता, जेड़ा मेरे नमाजियां ते हमले पिया कर दे जख्मी हो गए लव लुहान हो गए त्रीजा दिन मेरे पीछे नमाज ते नहीं आ सकते, यहूदी हाथ जोड़ के दे मैं यहूदी जरूर हाँ, थोड़ी इज्जत ही जानना मकाम ही जानता, एक गल करना चाहना हर जिनस की जबान इमाम समझे या नबी, मैं कुत्ते को खोल के घिन्ना दा आप चा पूछो नमाजियां को क्यों पटेंदा पिया है। बोले यार बोले जे को अल्लाह जबान ई पासे ले भाई समझ दांदी पई ना सही, यहूदी घर गिए कुत्ता खोले से, ई तो सोने लफ्ज आसान मेरी जाकरी च कोई नहीं, कौन खान दी थारी वस्ती वाले बोले ना बोले ना दे मुकद्दर दी बात ते, ए कुत्ता खोल के नबी दे सामने आए, नबी वेख के दिन कुत्ते ते को शर्म नहीं आंदी, तू मेरे भिरा दा, ए मेरे पीछे चलो मैं होर समझा के
मेरे पीछे नमाजी जड़े नमाज पढ़न तू इन ते हमले कर दें जख्मी कीते लोलुहान कीते अल्लाह ने कुत्ते को जबान अता की कुत्ते आखे मैं आका इवें नहीं पटिया ये गुनाह कर दें ते समझे ही नहीं मैं देता खड़ा बंदे विच परेशान होए बैठे उन्हां दी परेशानी दूर होवे सी मैं किताब दी इस वजह ते ना चाहे जो बंदे सोचे नहीं सही मेरे शिया सुनी भाईओ केहड़ा गुनाह कर देन कुत्ते को अल्लाह ने जबान अता की है मत आखे किताब दे विच नहीं ये शायर दा ख्याल है उन तारीख दे हवाले नाले 8-17 लिखिए कुत्ते को अल्लाह ने जबान अता की है कुत्ता बोल के अदेयो गुनाह कर देन जेंदे बारे सोचना नहीं चाहिदा ए उस दे बारे सोच दे हिन गिला करके हैदर सफदर दा वल मस्जिद ताई पहुंच दे हिन कुत्ता दे हैराना मैना कूड़िया तो कर आप इंसाफ रसूल अल्लाह जेड़े जम के इज्जत दा कुछ नहीं लगदे ओ भी नजब दे शानो भौंक दे हिन बोले करो यार बोले करो जब अल्लाह जबान अता की भाई जान समझता आ रही है ना सही नबी पाक फरमाए हाँ भाई बोलो तुसा मेरे दामाद दा मेरे वजीर दा मेरे दामाद अली बादशाह दा शिकवा कीते गिल्ला कीते सारा पिंडाल थोड़ा वस्ती दा उठी के मजमा दाद देवे दाद दा वजन थोड़े इ हिक्या डू 17-4 लैना दा वजन ज्यादा नबी फरमाए सही हाँ भाई बोलो तुसा मेरे दामाद दा वजीर दा अली दा शिकवा कीते ना ही ना सिर इवें जो सटे ना ना सिर चेंदे ना अखां भलेंदे ना बुलेंदे त्रै दफा नबी पुछे छीना दी वस्ती वाले ना बोले नहीं ना सिर चाहे वत अल्लाह ने बुजुर्गो कुत्ते को खांदी जबान अता की सही ते कुत्ता बोल के दे मेरे सामने मेरे खौफ को ए सिर चावे ने मेरे पीऊ लगते न जेड़ा चुप रह गया वो सारी जिंदगी भाई जन चुप रह जासी ए मियारे थोड़ी धरती दा कुत्ता दे मेरे सामने मेरे खौफ को ए सिर जावे ने मेरे पीऊ लगते न मैं तो बच के नाल खरिया दे ए घर जावे ने मेरे पीऊ लगते न कुत्ता दे हो नहीं सकता कहीं कीमत मैं दावे नाल खड़ा आहदा मेरे जींदे हसन दे बाबे दा गिला कर जावे ने मेरे पीऊ लगते न जमाना अलीयुन वलीउल्लाह को पहचान वने हा ता अली दियां शरीफ धियां ते नूहां जंगलां च न रुले ना हा ये शामे जड़ी अली दियां धियां को खा गई है मैं पढ़ना कुछ होर चाहना मैं लेकिन भाई दा हुक्म है कि साकू हुसैन दी उस धी दा मसायब सुना जैंदी उम्र थोड़ी ही दुख ढेर है लख फजैल ओमन फजैल तेरी मेरी मर्जी दा मसाहिबों बीबी दी हसरत है थोड़ी इको रिपीट करे इको इको थोड़ी की रिपीट करे मैं हुसैन दी उस धी दा मसाहिब शुरू कीते है जेड़ी करबला तो लेके शाम तक सुती कोई नहीं मैं भी छोटी औलाद रखदा जितने छोटी औलाद दे पियो बैठे ना रोवण ना आवे है कर छोड़े तेरा हक बनता आख्या गुलाम अब्बास 4 साल दे बच्चे घर च हर कहीं तो पहले सब वेंदे ने ए हुसैन दी मासूमा मजलूमा जख्मी करना ली दी करबला तो लेके शाम तक सुती क्यों नहीं रिवैत दे लफ्ज़ जीत सजाद सही कढ़े इस इलाके आलिया मासूमा ना बांधी आई ना समझी आई भीरा सजाद देखो लगी आवे आ दाड़ी चुमके आख्या सजाद आंदे वेंदे कोल पुछिया कै मेरे बाबे को कफन पवाए या कोई ना मरहबा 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 सुभान अल्लाह क्या रूहानियत सही मजले से मसाहिब दे आशिक लोग बैठे मसाहिब मिन्नत नहीं नौकर जवानी माने लख वरी अख मसाहिब तुहाडे दिल दे दर्द दना है किसे दा पुत्रा किसे दा बेरा जितने कोई सैयद अदादार बैठे हो थोड़ी कनीज दा पुत्रा को जेडी गरीब होवे ना भरी जवानी च कहंदे कि हथ नहीं बनदा मैं हथ बन के थोड़ी मिन्नत पे करदा मैं को मिंबर दी इज्जत दी कसम है अज मैं नल मजलिस च वादा करके जा अज दे बाद
कदई भूल के छोटे बच्चे को मुंह ते न मारे। यार क्यों शर्मा के बैठे रोंदे हो? मैं अखी नाल वेखे वेण करके रोवण आले खान जी थोड़ी लुड़दी हाँ की कसम है कहीं बच्चे को जब जवान न रोवे मैं को दुनिया का सहारा घिरना पौने मैनू बोल के जवाब दिवे कहीं बच्चे को कोई मारे ना मुँह ते वो बच्चा मुँह किवें छुपेंदे बोलो हाथ नाल छुपेंदे ना चाचा जी ते जिंदा मसाए मैं पिया पढ़दा उंदे हाथ ने बधे होए करबला तो लेके शाम तक जिथा शिमर मारिया ना हुसैन दीदी नो हिको वैन करके आ दिए जी में मारे अज मेरा गाजी होवे हा अज मेरा बाबा होवे हा न मार मेरे छोड़ा वड़ा ला कोई ने। मरहबा मरहबा मेरे इसे दे आंसू आ गए अजादारो शाम दे विच जिंदानो मिला जेंदी छत कोई नहीं तैर नामी सिपाही है जेंदा हुसैन बादशाह दे सर अली संदूक ते पहरे अजादारो आखरी रात हुसैन बादशाह दी धी दी मैं ज्यादा पढ़ गया थोड़ी मोहब्बत इतना पढ़ा गई है मासूमा जल्दी दे नाल सजाद दे को लईए सजाद जी मासूमा आदि सजाद मैं अखा बंद करें दियाँ मैं को इंज लगता है जिमें मेको बाबा मिलन आया हो मैं पढ़ छोड़े तुसा चुप करके सुन छोड़े जो कुछ समझ नहीं आई ना नौकर चाचा लख वारी अखा भला हो जी नौकरी सत्तर ते है की थी आदि सजाद तेरी मिन्नत कर दियाँ तू मिट्टी ते बह मैं तेरी झोली च बांधियाँ तू मेरी यतीमी ते रो मैं तेरी गुरबत ते रो दियाँ आका सजाद मिट्टी ते बैठे न मासूमा झोली च बैठीए ए इन गल च बही पाती है इनो वैन वधेन इनो तहर नामी सिपाही दे मेरा पारा इनो रात ढलीए हुसैन दे सर अली संदूक दा दर खुले ए गरीब दे सर परवाज किते इशारा समझे ए इवें मकान दी छत दे नाल वंज लगे जिंदान दो मुँह फिर गई है ते कटियां रगा चो आवाज आई है मेरी आलिया भेण मेरी धी मासूमा को कहे रुआया है। यार क्यों शर्मा के बैठ थोड़ा मैं का आसान करे भेजा अजादारो थोड़ी है निकली है मातमियो भला हुई भेजन मालिक थोड़े रिजकी चीज आफ फरमावे थोड़ी लुड़दी हाँ दी कसम है मासूमा दे वैन वदेन शाम दे दरो दीवार आ लगे यजीद तड़े पे उठे आदे ताहिर क्या शाम इच कयामत नहीं आ गई आदे यजीदा कयामत तू घटनी जितना जल्दी हो सकती ये इस गरीब दा सर जिंदान भेजवा आदे ई सर दे नाल शाम बेच दिए आदे तेनू नहीं पता मेरा पारा आंदे ई गरीब दी हिक दी है जिस वेले जिंदान च बैन कर दिए ना मैं वे करे आना गरीब दा सर परवाज कर दे मकान दी छत दे नाल वंज लगदे कट्टियां रगां च आवाज आंदे आलिया मेरी धी नू कहे रुआया है। मरहबा मरहबा क्यों शर्मा के बैठे रोंदे हो सारे शामिल हो वो मसैब दे आशिक लोगो इतना ही मैं भेजन दो थोड़े हुक्म दी तामील हो जावे सार चाह के सिपाही टुरे जिंदान दे दरवाजे ते है उच्चे आवाज नाल खड़ा दे कैदी ते को हाकिम बाबे दे सर लीते ये आका सजाद ना ये इंज बाबे दे सर गिदे जेड़ा चई खड़े उन्हें अखा चुराते जे को चई खड़े उन्हें रगां चुराते आजादार होते जो घिन के वेंदा पे ओंदे यार क्यों शर्मा के बैठे रोंदे हो जिमें तेरी धरती ते ताए सारे शामिल हो वो जवान बुजुर्ग ते एक वेण चक्कर आजादार हो थोड़ी लुड़दी हो हाँ दी कसम है आजादार हो जितने मातमी वेण कर कर आखिरी मुकान है हर रग शामिल होवे इतें ही दो वेण चक्कर सर चाहे उत्थां ऐन रत वधीए जित चार साल की मासूमा मिट्टी दे तकिया बना के सुती हो यही गरीब आ खड़ेन ते रात रो के खड़े देन मासूमा मासूमा जाग बाबा मिलन आई आदिए सजा तेरी मिन्नत करें मैं मिट्टी दे समनिया मैं को बाबे दे सर दे
ਸੋਡੀ ਔਲਾਦ ਲਿਆ ਜਵਾਨੀ ਮਾਣੇ ਤੇਰੀ ਹੈ ਨਿਕਲੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਦੀਏ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਦਾ ਉਧਾਰ ਲੈਂਦੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮਾਦਮੀ ਲਾਉਦੇ ਉਧਾਰ ਹੈ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੇ ਦਿਨ ਫਿਰਾ ਮਰ ਜਾਵੀ ਖੇੜਾ ਉਧਾਰ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਬਈਆ ਦੀਏ ਸਜਾ ਜਡਾ ਮਦੀਨੇ ਵਸਦੇ ਆਸੇ ਬਾਬਾ ਸਫਰ ਵਨਿਆ ਵਾਪਸ ਵੱਲਿਆ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਕੋ ਮਿਲਣਾ ਵਾ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਬੈਠੋ ਹੋਇਆ ਬਾਬਾ ਸਮਵੈਂਦਾ ਬਈ ਵਦਾ ਖਿਆਦਾ ਮਾਸੂਮ ਵਾ ਆ ਮੈਂ ਕੋਹਾਂ ਨਾਲਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਹਾਂ ਨਾਲਾ ਵੇ ਆਦਾ ਮਾਸੂਮ ਮੇਰੀ ਥਕਾਵਟ ਦੂਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਬੈਠੀ ਆਦੀ ਹੈ ਸਜਾ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਇਨਸਾਫ ਨਾਲ ਲਜ਼ਾ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਤਰੇ ਮਕਾਮ ਹੋ ਜੈਨ ਜਿੱਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਘੋੜਿਆਂ ਨਾਲ ਬਜਾਇਆ ਰਹਿ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੇਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਫਟ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਨਾਲ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਹਿਣਾ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਧਰਤੀ ਕੋ ਪਿਆਰ ਏ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝੈ ਮਾਸੂਮਾਂ ਮਿੱਟੀ 'ਤੇ ਸੁੱਧੀਏ ਇਹ ਇੰਝ ਜ਼ਖਮੀ ਹੱਥ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਰ ਰਲੇ ਤਾਸ਼ ਦੋ ਵਧੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਆ ਮੇਰਾ ਗਰੀਬ ਬਾਬਾ ਦੂਜਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀਆ ਮੇਰਾ ਭਜਦੇ ਘੋੜੇ ਤੁਲਾਣ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਨਿਕਲੀਏ ਖਾਨ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਅੱਧਾਂ ਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸਰ ਵਾਲਾ ਤਾਜ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਹੋ ਧੀ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਜ਼ਵਾਰ ਸੇਵਾਈ ਸੇਵਰੋਂ ਮਾਲ ਹਟੇ ਮਾਸੂਮਾ ਨਿਗਾਹ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੱਜੇ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਖੱਬੇ ਨ ਖੱਬੇ ਦੀਆਂ ਸੱਜੇ ਵਲੀਆਂ ਹੋਏ ਤੇਹਰਾ ਵੇਣ ਮਾਸੂਮਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਰ ਦੇ ਕੀ ਦੇਣ ਪਹਿਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀ ਉਹ ਜਿਬਰੀਲ ਦੇ ਪਰਾਂ ਤੇ ਸੰਭਣ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਅੱਖੀ ਖੋਲਿਆ ਤੇਰੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਰਾਂ ਬਿਸਤਰਾਂ ਤੇ ਸਵਨੀ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦੇ ਤਕੀਆ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਦੀ ਸਮਨੀ ਆ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀ ਉਹ ਜੰਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਸ਼ਾਗਾਂ ਪਾਵਣ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਅੱਖੀ ਖੋਲਿਆ ਤੇਰੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਰੇਸ਼ਮ ਦੇ ਲਿਬਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਕਮੀਜ਼ ਜੇ ਕੋ ਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬਾ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀਏ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਨੋਖ ਨੇਜ਼ਾ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਅੱਖੀ ਖੋਲਿਆ ਦੀ ਬਈਆ ਦੀ ਆਈ ਜੇ ਤੇਰੇ ਗੱਲ ਤੇ ਤੇਰਾ ਜ਼ਰਬਾ ਮਾਰੀਏ ਉਹ ਸਾਰੇ ਰਾਹ ਉੱਥਾ ਮਰੇਂਦਾ ਜਿੱਥਾਂ ਤੋਂ ਬੋਸੇ ਦੇਂਦਾ ਵੇ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀਏ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਅੱਖੀ ਖੋਲਿਆ ਜਿਹੜੇ ਈਦ ਦੀਂ ਦੁਰ ਪਵਾਏ ਹਾਨੀ ਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਨੇ ਕੁੰਡੇ ਬੰਦ ਰਹਿ ਗਏ ਮੇਰੇ ਦੁਰ ਲਹਿ ਗਏ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮੀ ਵੇਣ ਕਰ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਆਦੀਆ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਬਈਆ ਦੀਓ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪਾਣੀ ਮੰਗਾ ਉਹੋ ਮਰੇਂਦਾ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਮੇਰੀ ਉਮਰਾਂ ਵੀ ਵੇ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕੋ ਵੱਖਰੇ ਉੱਠਦੇ ਬੁਲਾਇਆ ਨੇ ਰੱਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਪੇਰ ਬਾਦ ਛੋੜਿਆ ਨੇ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹੈ ਅਗਲਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਈਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਸਜਾਦ ਕੋ ਬਹੁ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਲੱਭ ਲੈ ਨਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਾਸੂਮਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਵਧੀ ਨਹੀਂ ਵਧੀਏ ਆਦੀਏ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੱਸੈਂਦੀ ਮੇਰੇ ਗਵਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲੈ ਛੀਨਾ ਦੀ ਵਸਤੀ ਵਾਲਿਆ ਹੁਸੈਨ ਕਾਇਲ ਸੱਜੇ ਦੇ ਦਿਨ ਕਾਇਲ ਖਬੇ ਮਾਸੂਮਾ ਰੋ ਗਿਆ ਦੀ ਸੱਜੇ ਖਬੇ ਨਵੇ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਰੁਕ ਸਾਰ ਗਵਾ ਹਿਲ ਧੀ ਤੇਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮੀਆਂ ਜ਼ੁਲਾ ਮਾ ਕਮਾਏ ਪਹਿਲੇ ਦੁਰ ਲਹਿ ਵਦ ਚਾਦਰ ਮਰਹਬਾ
मरहबा जी बाबा मैं नौकरा इस वैन दे बाद सजाद फरमाते हैं मैं डिटे खान दी मासूमा दी अखा बंद होवन लग गई है रो रो के बैठा दे बाबा धी मर गई है अल्लाह गवाए औखे या सौखे गुसल मिल गई है सजाद भैन को सोहना कफन पवाया है। मैं पढ़ छोड़े तुसा चुप करके सुन छोड़े मैं को बोल के जवाब दो कफन हा जिन्हा वैणा नाल थारी धरती को प्यारे ओ मनुहे दा मिसरा पढ़ना चाहना ए इंज ना कड़िया आले हथा ते रस्सियां आली भैन दा जनाजा सजाद चाहे सजाद जनाजा चाह के जिंदान चु पहला कदम शाम दी गली च रखे खांदी शामी हस क्या दिन कह दी रात क्यों वध गई है जेड़ा सजाद जवाब रीते वैन करा वध करे सो मत रो रो के खड़े आ दिन मैं खोन लोगो सजाद आ देना मैं मोई होई भैन शाइया सारा पिंडाल सर दादा रद रोके खड़िया देने ए गठड़ी नहीं जनाजा है मैं देना मरहबा मरहबा सुबहान अल्लाह सारे शामिल हो अल्लाह गवाए वतन आलिया सजा दमेन मुके त्रे शाम नी औरतां करीब आई है सजाओ दी रात वधिए रिठिए रात रोके आ देन कह दियो कौन मर गई आई रात रोके खड़े आ देन मैं गरीब दी भैणे आदि एक वारी मैया तो कपड़ा हटा रोमणी मेरे पास वे गया औरत कपड़ा हटा इो जिया मंजर रिठे चेहरे का मातम की आदि कह दिखियो जिया फेराए जेड़ा भैन को कफन ही नहीं पवा सकिया सजाओ दी रात वधिए रात रोके खड़े आ देर मुसाफिर मैं ओ मदीने दा मैं ते इतने गरीबी है केड़ी गल कफन दी छा मसो माको उहो जोला मरहबा मरहबा सजाद वैन मुके रोवना लिया शामिया हरामिया हसना शुरू की दे इतने वैन पड़े कदा नहीं चलो थारी मोहब्बत है तकलीफ रे सा जितने अलमाले दिनों करो हाथ बुलंद करो अलहमदुल्ला सारा पिंडाल अलमाले दिनों करे ते को बीबी दे रुखां दे वास्ते रोवण ना आवे हाय दे सर दा मातम करे इन्ना को हसदा रिठे सजाद दा पहले इन भैन दा जनाजा चाहिए होन खान दी इन सजा जवार से भैन दे मैयत को हां ना ला के रद रो के आदिया ने खुदा वंदा ओ गवार में रही है डर दी शिमरे तो मता मैयत को आ मारना मालिक अल्लाह अजीम इबादत कबूल फरमा हाजरीन दे गुनाह माफ फरमा बानिया ने मजालस दे खानदान दे जितने मरहूमीन टूर के जिक्र दे सदके उन्होंने दर्जात बुलंद फरमा बेरोजगारों को फरमा बे घर मोमिनीन को